Hi guys, wish you a very very good morning. This is me, Joshi, and you are watching me on the channel of ATYS. So here it is, 16th of October 2020, and let's take today's the Hindu news and last. So the first news is based on Jammu and Kashmir. As we all know ki 2019 August ko Jammu Kashmir se special status ka jo tag hai wo le liya gaya tha. और इसी के साथ में जम्मू कश्मीर को एक नॉर्मल अन्य जो हिस्से हैं भारत के उसी की तुलना के आधार पर सम्मिलित कर दिया गया था. बट व्हाट इज़ हैपनिंग नाउ, जम्मू कश्मीर पार्टी टीम अप फॉर रीस्टोरिंग स्पेशल स्टेटस. जम्मू कश्मीर की पार्टी फिर से एक हो चुकी है. फारूक अब्दुल्ला जो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस चीफ है सेंटर विथ हिस्सान उमर अब्दुल्ला एंड पार्टी चीफ मोहम्मद मुफ्ती, दे ऑल आर गोइंग टुगेदर. दे ऑल आर मेकिंग टीम अगेन फॉर द स्पेशल स्टेटस टू रिस्टोर द स्पेशल स्टेटस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर. ऑन थर्सडे दे मेट इन श्रीनगर एंड टॉक्ड अबाउट इट. पीपल अलायंस फॉर गुपकर डिक्लेरेशन फॉर्म्ड. Now the National Conference President Farooq Abdullah on Thursday chaired a meeting of regional political parties and announced the formation of a new group named the People's Alliance for Gupkar Declaration. Now comprising the party that had signed it on August 4 last year. Now to fight for Jammu Kashmir's special status, they all went together, and it was happened because for the 4th of August last year we took the special status, and again this fight is going to be started. Our motive is to fight for the restoration of August 4, 2019 position. अगस्त 4, 2019 की जो पोजीशन थी, अब जम्मू कश्मीर की जो कंडीशन थी भारत में, और हमें जो स्पेशल स्टेटस दिया गया था कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर, हमें वो स्पेशल स्टेटस फिर से चाहिए. इसी के चलते अगेन जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस इज़ गोइंग टू बी कलेक्टेड, और समवेयर वी कैन से इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल बैटल टू अश्योर द रिटर्न ऑफ ऑल राइट्स विच द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर इंक्लूडिंग लद्दाख एन्जॉयड before the abrogation of Article 370. This was said by Dr. Abdullah, a three-time CM after the meeting. Okay, so after the meeting they said that we want our special status back. हमें वही स्टेटस फिर से चाहिए, वही अधिकार फिर से चाहिए जिसके तहत जम्मू कश्मीर के लोग पहले जिसे एंजॉय कर रहे थे. इन जम्मू द बीजेपी हेल्ड अ प्रोटेस्ट अगेंस्ट द न्यू अलायंस. द पार्टीज हु वर part of the meeting have been rejected by the people. It is not the people's alliance but a dynasty alliance of by power hungry politicians who always cheated the people. This is said by the BJP spokesperson Altaf Thakur. So hope you all get it that jo jung hai ek जो जंग हमने लड़ी थी जम्मू कश्मीर को फिर से भारत में मिलाने के लिए, भारत के अन्य हिस्सों के साथ लाने के लिए, वो जंग एक बार फिर से खड़ी हो गई है. लेकिन इस बार थोड़ा सा रिवर्स सिस्टम है. वहाँ के जो पॉलिटिशियंस हैं वो चाहते हैं कि उनको अपनी पावर्स फिर से मिल जाए, और जम्मू कश्मीर का 370 आर्टिकल का जो एक उससे पहले की जो कंडीशन थी वो इम्पोज करते हुए इस आर्टिकल को हटाया जाए और हमें स्पेशल स्टेटस फिर से दे दिया जाए. इट इज़ ऑल अबाउट टुडेज़ फर्स्ट न्यूज़ दैट इज़ बेस्ड ऑन जम्मू कश्मीर पार्टीज़ एंड देयर स्पेशल स्टेटस. Now let's talk about the second one. It is all about GST center to borrow for GST. Now will pass on funds as back-to-back loans, says government. The center on Thursday appeared to make a departure from its stance that the state should undertake market borrowings to bridge the 1.1 lakh crore of GST compensation shortfalls this year. Now starting that the government of India will now undertake the required borrowings in tranche and pass them on the states as back-to-back loans. That will definitely reflect on their own books. Now, what is the funda of 1.1 lakh crore questions? So, what it is, 1.1 lakh crore ka agar prashn uthta hai, to 21 states hai, jo agree ho chuke hain borrow karne ke liye.
जिससे कि वो GST shortfalls को ओवरकम कर सके या उससे उसका सामना कर सके. नाउ सेंटर विल बोरो एंड लेंड टू स्टेट. सेंटर क्या करेगी, बोरो करेगी अमाउंट को और वही अमाउंट वो लेंड करेगी स्टेट्स में. एंड दिस में हेल्प लोअर बोरोइंग्स कॉस्ट ऑफ स्टेट्स कॉस्ट फॉर स्टेट्स विद हायर डेफिसिट्स. नाउ वोंट रेज फिस्कल डेफिसिट और जनरल गवर्नमेंट डेट सीज फाइनेंस मिनिस्ट्री. इट इज़ ऑल अबाउट इट इफ द सेंटर हैज डिसाइडेड टू बोरो 1.1 लाख करोड़ रुपीज एंड एक्सटेंडेड टू द स्टेट्स एज बैक टू बैक लोन्स. I welcome the change of position. It is all about, it is said by the former finance minister P. Chidambaram. He said that agar sarkar kisi tarike ka koi badlav karna chahti hai, borrow lena chahti hai, use back to back loans mein use karna chahti hai, to main uske liye kisi tarike ka koi statement nahi deta. Even I welcome the change of position. जिस तरह की position है जो change करने की कोशिश की जा रही है मैं उसे welcome करूँगा. Okay? Hope you all get it. Ultimately कुछ भी नहीं है, center जो है वो borrow करेगी amount को और उसी amount को वो states को distribute कर देगी, जिससे कि land करेगी basically. अब क्वेश्चन ये आता है कि इस मूव का क्या सेंस है, तो मैं आपको बता दूं, द मूव मे हेल्प ब्रेक द इम्पास बिटवीन द सेंटर एंड स्टेट्स ओवर द इशू ऑफ बोरिंग और रिकम्पेंस द लेटर. मैं आपको बताती हूँ, इससे पहले जस्ट पहले अभी कुछ टाइम पहले ही सेंटर ने जो है स्टेट्स को ये कहा था कि आप जो है बोरो कर लीजिए अमाउंट, आप बोरो कर लेंगे तो आपको फिलअप करना पड़ेगा उसका जो भी आगे का प्रोसीजर है और आप उसे कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी कंट्री अपने स्टेट को डेवलप करने के लिए. नाउ द क्वेश्चन इज, स्टेट्स को ये बात बड़ी अजीब लगी और उन्होंने ये कहा कि हम क्यों बोरो करें, सरकार बोरो करे और हमें दे दे. और वही चीज़ जो है इस बार अनाउंस हो रही है, GST के लिए जो है बोरो करेगी सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट खुद, और वो स्टेट्स को डिस्ट्रीब्यूट करेगी ऑन लिमिटेड टाइम और फॉर अ लिमिटेड टाइम. ओके, एंड स्टेट्स विल गो टू फिल द अगेन दिस अमाउंट. नाउ लेट्स टेक द नेक्स्ट न्यूज, डीलिंग विद अ डेल्यूज, अ फ्लड स्वैम्प हैदराबाद. The focus is on the inadequacy of drainage infrastructure. A deep monsoon depression over the west central Bay of Bengal, which weakened as it moved over Telangana. आपको पता है कि बारिश की जो कंडीशन हो रही है सदर्न पोर्शन में काफ़ी स्तर पर जो है प्रभावित किया है बारिश ने, वहीं पे वेस्ट सेंट्रल वेस्ट बे ऑफ बंगाल की अगर बात की जाए तो वहाँ डीप मानसून डिप्रेशन के चलते कई सारे क्षेत्रों में इसका प्रभाव देखने को पड़ रहा है. तेलंगाना में भी इसका मूव जो है उसे वीक बना रहा है. अल्टीमेटली रिजल्टेड इन डाउन पोर्स ओवर सेवरल डिस्ट्रिक्ट इन द स्टेट. स्टेट के अंदर कई सारे ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ पर इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है एंड स्पेशली सीवियरली जो हाँ इफेक्ट हुआ है वो सिटी हैदराबाद है जहाँ पे इसका इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा नज़र आया है. फ्लड्स नज़र आ रहे हैं हैदराबाद के अंदर, फ्लड स्वैम्प हुआ है. ऑन दिसंबर अक्टूबर 13th द मंथली एवरेज रेनफॉल ऑफ हैदराबाद फॉर अक्टूबर वॉज 103.6 mm अकॉर्डिंग टू स्काईमेट वॉज सरपास्ड ऑन अ सिंगल डे वैन 192 mm ऑफ रेनफॉल. करीब एक 192 mm रेनफॉल के कारण, रेनफॉल होने के कारण वहाँ की कंडीशन वर्स्ट होती चली जा रही है, जहाँ पर अब हम ये कह सकते हैं कंट्रोल से बाहर हो रही है सिचुएशंस, क्योंकि बारिश के चलते वहाँ पे फ्लड्स कंट्रोल नहीं किए जा रहे और फ्लडिंग की कंडीशन हो चुकी है. Now, according to the India Meteorological Department, India के Meteorological Department के मुताबिक this is the highest rainfall of October. October month में होने वाला अब तक की सबसे ज़्यादा rainfall है और 1903 में जो है तेलंगाना के अंदर ऐसी बारिश देखी गई थी, उसके बाद आज तक नहीं देखी गई, जो पहली बार जो है आज इस बार मतलब देखी जा रही है. Such a high intensity intensity downpour in a short span is bound to affect the densely populated urban area. अचानक से बहुत ही short time के अंदर इस तरीके की बारिश हो जाना, floods आ जाना और वो impact करना लोगों को, कहीं ना कहीं
भारत के लोगों को इफेक्ट कर रहा है, भारत के लोगों को प्रभावित कर रहा है इस बात से। और हैदराबाद, स्पेशली हैदराबाद जो कि एक बहुत ही अच्छा अर्बन एरिया है, काफ़ी पॉपुलेटेड एरिया है, डेंस एरिया है, उस एरिया के अंदर लोग इससे काफ़ी ज़्यादा हद तक प्रभावित हो रहे हैं। ओके, अदर डिस्ट्रिक्ट्स वर बैडली इफेक्टेड टू, दूसरे डिस्ट्रिक्ट भी काफ़ी हद तक इफेक्ट हुए हैं, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र, कर्नाटका में भी वेस्ट कोस्ट के चलते काफ़ी इश्यूज़ हुए थे। तो इन सारी चीज़ों को लेकर के बहुत सारे इश्यूज़ हुए हैं। बट व्हाट द क्वेश्चन इज़, द क्वेश्चन इज़ अबाउट डिज़ास्टर मैनेजमेंट। व्हाट डिज़ास्टर मैनेजमेंट इज़ डूइंग, व्हाट इज़ द वेदर फॉरकास्ट सिस्टम इज़ डूइंग, एंड व्हाट इज़ द इशू दैट हाउ दे आर नॉट कवरिंग द एरिया ऑफ सदर्न पोर्शन। ओके, मैनेजमेंट एजेंसीज हैव मैनेज टू लिमिट द इम्पैक्ट ऑफ द डिजास्टर एज मैनी एज ऑफ दोज मरूंड इन द सबमर्ज्ड एरिया एंड फ्लडेड हाउसेज आर रेस्क्यूड। ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट, द फ्लड कंडीशंस आर नॉट दैट मच गुड, बट द डिजास्टर मैनेजमेंट और दी अथॉरिटी, आई कैन से मैनेजमेंट अथॉरिटी, हैव टू कंसिडर द सिचुएशन एंड हैव टू वर्क फॉर द सिचुएशन। ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट, व्हाट इज़ द डीलिंग विथ डल्यू एज फ्लड फ्लड स्वैम्प हैदराबाद। जैसा कि फ्लड ने जो है स्वैम्प अप कर लिया है हैदराबाद को, द फोकस इज़ ऑन द एडिक्वेसी और इन एडिक्वेसी ऑफ ड्रेनेज इंफ्रास्ट्रक्चर। वही मैं आपसे कहना चाह रही हूँ कि जो सारा फोकस जा रहा है वो इस बात पे जा रहा है कि ड्रेनेज इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या, वो सिटी जो कि बहुत बड़ी सिटी है अर्बन एरिया के अंदर और अपने आप में जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी करती है ये सिटी खुद के उस बेसिस पर। हैदराबाद जो है अपने आप में एक बहुत अच्छी सिटी है और बहुत अर्बन और डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है इंडिया का, तो उस कंडीशन में उस एरिया के अंदर वेल मैनेज्ड जो है ड्रेनेज इंफ्रास्ट्रक्चर का ना होना, जिसके कारण फ्लड की पोजिशन क्रिएट हो जाना, अपने आप में थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है। ओके, सो लेट्स सी व्हाट इज गोइंग टू बी द नेक्स्ट एंड व्हाट एंड हाउ दी हैदराबाद गवर्नमेंट और आई कैन से आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट विल वर्क ऑन इट एंड हाउ दे विल डेफिनेटली गो फॉर दिस कॉम्प्लिकेशंस। अगेन दे विल वर्क लाइक दिस दैट इस तरह का कॉम्प्लिकेशन आगे फिर से जो है स्टेट को या लोगों को देखना ना पड़े। ठीक है, द नेक्स्ट इज शो डाउन इन थाईलैंड, द प्रोटेस्ट आर अनलाइकली टू डाई विदाउट अ रिवर्सल ऑफ रिसेंट एंटी डेमोक्रेटिक स्टेप। द थाई गवर्नमेंट डिसीजंस टू इशू एन इमरजेंसी डिक्री। थाई गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि इमरजेंसी जो है उसके चलते इमरजेंसी डिक्री को इशू किया जाएगा, बैनिंग पब्लिक गैदरिंग, पब्लिक गैदरिंग को बंद करते हुए, बैन करते हुए, सेंसरिंग द मीडिया, मीडिया को सेंसर किया जाएगा, डेमोन्स्ट्रेट्स बोथ इट्स अटेक सॉरी एक्नॉलेजमेंट ऑफ द सीरियसनेस ऑफ द चैलेंज। जो चैलेंज हमारे सामने आ रहा है उस चैलेंज से को फेस करने के लिए और सीरियसली फेस करने के लिए, इट इज़ द फेसिंग इन द वेक ऑफ मंथ्स लॉन्ग स्ट्रीट प्रोटेस्ट। लॉन्ग स्ट्रीट प्रोटेस्ट के चलते ये सब हो रहा है थाईलैंड में एंड इट्स रिफ्यूजल टू एड्रेस द एक्चुअल प्रॉब्लम। अब देखिए एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है वो एड्रेस करने से पूरी तरीके से रिफ्यूज़ कर दिया गया है अथॉरिटीज़ द्वारा, बट अल्टीमेटली जो प्रोटेस्ट चल रहा है, जिस तरह की सिचुएशन थाईलैंड में चल रही है, उसका मुआवजा करना, उसका बेसिकली सरकार द्वारा ये पता लगाना कि ये सब प्रोटेस्ट क्यों चल रहा है। द प्रोटेस्ट फ्रॉम जुलाई, जुलाई से प्रोटेस्ट चल रहा है बाय स्टूडेंट्स अगेंस्ट द अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट ऑफ प्राइम मिनिस्टर प्रयुत चान ओचा। प्रयुत चान ओचा जो है प्राइम मिनिस्टर, उनके जो है अगेंस्ट स्टूडेंट्स जो है काफ़ी टाइम से प्रोटेस्ट कर रहे हैं जुलाई से, एंड इनटू अ लार्ज पॉलिटिकल मूवमेंट, इवन बड़े मात्रा में पॉलिटिकल मूवमेंट के आधार पर चैलेंज रेज कर चुके हैं सरकार के अगेंस्ट। ओके, सरकार के लिए एक चैलेंज रेज किया जा चुका है, ऑल्सो टू द मोनार्की इन इंस्टीट्यूशन सॉरी एन इंस्टीट्यूशन दैट हैज़ हिस्टोरिकली बीन protected from public criticism by tort tough lese majeste law। lese majeste law के तहत जो कि बहुत tough law है उसको criticize करते हुए, public ने criticize करते हुए और historical protection के basis पे बात कही है। ठीक है, now Mr. Prayuth who captured power in 2014 में power में आए थे Mr. Prayuth, military coup थे ये, won a disputed election last year। इन्होंने last year जो है एक disputed election को जीता था, backed by the king, he was tightened
with his grip on power, as a मतलब हम बात करें पीठ दिखाते हुए, राजा को पीठ दिखाते हुए उन्होंने अपनी ग्रिप को और पावरफुल बना दिया था और मजबूत बना दिया था एंड क्रैक डाउन द डिसेंट. नाउ इट इज़ ऑल अबाउट 2017 अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन और डेमोक्रेसी बींग इरोडेड फर्दर. दिस ग्रेजुअल इरोजन ऑफ पॉलिटिकल राइट्स अलोंग विद द आउटब्रेक ऑफ COVID-19 एंड इट्स रिलेटेड इकोनॉमिक वोज triggered the protest. The protesters have earned the support of sections of society. They now call for the Prime Minister's resignation. Ultimately, जिस तरह के moves देखिए, पहले तो जो है राजा को पीठ दिखाते हुए ministry power में आ जाना, basically power में आ करके और प्रजा पर कोई ध्यान ना होना और इस तरह की हरकतें भी ना करना जो disaster management या आने वाली परेशानियों से state को जो है country को protect कर सके, ये सारी चीज़ें भी ना होना और ultimately complications create कर देना, इस तरीके के complications create कर देना जिसमें उन्होंने COVID-19 या अन्य किसी भी तरीके की बीमारी या महामारी को भी नज़रअंदाज किया और अपने आप की हुकूमत चलाने के लिए उन्होंने कंटिन्यू किया. सो अल्टीमेटली व्हाट द पीपल सेज, व्हाट द पब्लिक सेज, इट इज़ ऑल अबाउट दैट दे नीड टू नो दैट वेयर दे आर रॉन्ग एंड दे नीड टू अंडरस्टैंड द रिक्वायरमेंट और द कंसर्न ऑफ स्टूडेंट्स देयर. सो स्टूडेंट्स डिड प्रोटेस्ट अगेंस्ट द PM and situations are just out of control. Let's see what is going to be the next and what will the result about it. In the past, authorities has had used brutal force to suppress protest. इस तरह के protest को suppress करने के लिए पहले भी protest जो authorities है वो काफ़ी efforts डाल चुकी है. 1976 की बात करें, the police and right wing thugs massacred the posters. ओके, प्रोटेस्टर्स इन थमासात यूनिवर्सिटी बैंकॉक के थमासात यूनिवर्सिटी के अंदर जो है काफ़ी दंगे फसाद हुए और पुलिस और लोगों के ठग्स के बीच में काफ़ी जो है चर्चा में था ये मुद्दा. मिस्टर प्रयुत एंड हिज जनरल्स शुड आस्क देमसेल्फ वेदर दे शुड टेक मैटर्स टू सच अ डेंजरस टर्न और रीच आउट टू द प्रोटेस्टर्स. अब वो प्रोटेस्टर्स तक पहुँचेंगे या फिर इस तरीके के मुद्दे जो भयावह मुद्दे हैं उन्हीं से यू टर्न लेते हुए खुद रिजाइन कर देंगे, ये चीज़ें जो है मिस्टर प्रयुत ही बता पाएंगे. सीकिंग अ सोल्यूशन टू द क्राइसिस नाउ और या फिर इस पूरे क्राइसिस को जो है सॉल्व करने की कोशिश करेंगे. तो अल्टीमेटली व्हाट अ लीडर वांट्स, व्हाट अ पब्लिक वांट एंड व्हाट अ क्राउड वांट, बेसिकली व्हाट इज़ द नीड ऑफ गवर्नमेंट एंड व्हाट इज़ द एक्सपेक्टेशंस ऑफ पब्लिक टुवर्ड्स गवर्नमेंट. सो ऑल दीज थिंग्स आर डिस्कस्ड हियर एंड हाउ द पब्लिक इज़ डीलिंग विद इट और गवर्नमेंट इज़ डीलिंग विद इट, ये सारी चीज़ें इस थाईलैंड के एग्जाम्पल को, थाईलैंड के इस आर्टिकल को देख कर पता चलता है. ठीक है, तो लेट्स सी क्या होता है शोडाउन के अंदर, थाईलैंड के अंदर किस तरीके का शोडाउन होता है, किस तरीके का प्रोटेस्ट होता है, क्या वास्तव में प्रोटेस्ट के अगेंस्ट जो है सरकार कोई कार्रवाई करेगी, कोई स्टेप उठाएगी या कोई अपना डिसीजन देगी. दिस इज़ ऑल अबाउट द फ्यूचर. अभी तो ये कहा जा सकता है कि जिस तरीके की कंडीशन चल रही है, थाई मोनार्की जो अपना पावर लूज अप कर चुकी है, दैट इज़ एब्सोल्युटली लॉस्ट इज पावर्स बाय 1932 रिवॉल्यूशन, कंटिन्यू टू मेंटेन इट्स हाई इन्फ्लुएंस इन द गवर्नमेंट. जिस तरीके से थाई मोनार्की ने अपने पावर्स को लॉस्ट करने के बाद भी 1932 रिवॉल्यूशन में, उसके बाद भी खुद को पावर में रखते हुए और बिल्कुल शेर की तरह उन्होंने अपने आप को संभाल के रखा है इस पूरी पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर, और द सेम इज़ व्हाट वी वांट बाय द थाईलैंड. बट समवेयर या इट इज़ अ फैक्ट दैट जब तक कि राजा अच्छा नहीं होगा या राजा कंसर्न नहीं होगा अपनी प्रजा को लेकर, प्रजा डेफिनेटली शांत नहीं होती है. ठीक है, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट न्यूज़. द रोड टू जीरो हंगर बाय 2030. एक ऐसी सड़क, एक ऐसा जो है रास्ते का निर्माण जो हमें ज़ीरो हंगर तक ले जाएगा 2030 के. रीसाइलेंट फूड सिस्टम विल हैव टू बी बिल्ड बैक एज द वर्ल्ड इज नॉट ऑन ट्रैक टू अचीव ग्लोबल टारगेट को अचीव करने के लिए. भारत जो है वो वर्ल्ड लेवल पर ट्रैक पर नहीं आ पा रहा है एंड इट इज़ नॉट इवन वर्ल्ड जो है अपने स्तर पे अपने टारगेट्स या गोल्स को अचीव ग्लोबल लेवल पे टारगेट्स जो है उन्हें अचीव नहीं कर पा रहा है. तो इस समय हम एक नया सिस्टम जो है फूड सिस्टम क्रिएट करने की ज़रूरत है.
फूड इज़ द एसेंस ऑफ लाइफ, हमारे जीवन का आधार है फूड, और किसी भी कल्चर कम्युनिटी का भी आधार है। इट कैन बी अ पावरफुल मीन्स टू ब्रिंग पीपल टुगेदर टू ग्रो, नरिश एंड सस्टेन द प्लैनेट। इस प्लैनेट को सस्टेन करने के लिए, नरिश करने के लिए, बढ़ाने के लिए वी नीड अ गुड एसेंस ऑफ लाइफ, एंड फॉर दैट वी नीड अ गुड फूड और फूड एसेंस। वी नीड टू नो द रिक्वायरमेंट ऑफ पब्लिक एंड वी नीड टू नो द सिस्टम दैट हाउ वी कैन अचीव द ग्लोबल टारगेट और हाउ वी कैन अचीव द एक्चुअल टारगेट ऑफ अस। सो what it is, the exceptional circumstances we have all been living in through 2020 underscores this. Not only does COVID-19 pose a threat to food security and agriculture livelihood, it compounds the threat already faced by 690 million people around the world. ऐसा नहीं है कि COVID-19 के चलते जो conditions अभी चल रही है उनसे आने वाले time में हमें कुछ food problems या food issues होंगे, बल्कि situation तो ये है, fact तो ये है कि इस condition में आज भी COVID-19 अब तक जितना spread हुआ है, 690 million लोग जो हैं इस चीज़ से इफ़ेक्ट हुए हैं। They already have the threat of facing that they will have the food or not. So it is all about it. This World Food Day, the Food Agency of United Nations pledged to work together to end hunger. Finally, इस World Food Day को UN की food agencies ने मिल करके एक pledge ली है, जिसके तहत वो उन्होंने एक साथ एकजुट होकर के ये फैसला किया है कि हम देश से, विश्व से इवन, ये हंगर का जो कीड़ा है या भूख का जो कीड़ा है उसे पूरी तरीके से रिमूव कर देंगे। देयर इज़ मच टू बी डन व्हाइल वी कैन बी प्राउड टू ऑफ ऑल प्रोग्रेस वी हैव। ओके, सो अल्टीमेटली एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स इम्प्रूव सिग्निफिकेंटली इन रिसेंट डिकेड्स एज ऑलरेडी बीन सीन। हमने देखा है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में या और भी कई सारी चीज़ों में महत्वपूर्ण चीज़ों में बदलाव आया है जो फूड सेटिस्फाई करने में हेल्प करती है, बट अल्टीमेटली वी नीड टू गो थ्रू दिस प्रॉब्लम। वी नीड टू अंडरस्टैंड द इशूज जस्ट लाइक माल न्यूट्रिशन, एनीमिया। We have to understand the position of all these, I can say, diseases and what is happening with these diseases. What will be the supporting India's role and how it works in concert. Okay, so it is all about it. How India will work for it, how India will participate in it. And definitely malnutrition and anemia is the equal, or I can say it is just like part how that we can control the conditions of food issue and how we create a good road towards zero hunger by 2030. Okay, so it is our target to achieve for. Let's see what's going to be the next and what will be the actual consequences for this. The next article is the message in the Peace Nobel. Multilateralism पर based है ये, that the pandemic could also be impacted anti-poverty fight के against है pandemic हमारी help भी कर रहा है. Fight is another reason why the world needs full solidarity. World की need जो है full solidarity क्यों है, and what is the need of it, what is the basic reason behind this, it is all discussed here. Looming food crisis is also discussed, whereas the UN at 75% is still important. And the thing we have to go for the next is institutions and what are the problems behind this, what are the globalization here to stay, whereas the thread in challenges, it is all about it, and how the message of Peace Nobel works and how it impact you, how it will impact your mind. Okay, so it is all for today. If I have the belief that I can do it, I shall surely acquire the capacity to do it, even if I may not have it at the beginning. हालांकि कोई चीज़ शुरुआत में मेरे पास ना भी हो, और अगर मेरा ये बिलीफ है कि मैं इसे कर लूँगी या ये चीज़ मेरे पास हो जाएगी, तो मैं डेफिनेटली उसे एक्वायर कर सकती हूँ, मेरे अंदर कैपेसिटी है।
तो दिस इज़ ऑल अबाउट इट. सो स्टार्ट विथ अ गुड बिगनिंग, एंड जो बिगनिंग है आपकी वो डिसाइड करती है कि आप में कितनी पावर है, आप में कितनी एनर्जी है, और आप उस एनर्जी के साथ में किस हद तक या किस पावर के साथ में उसे आगे कंटिन्यू करते हैं. ठीक है, अपने बिलीव्स को आगे कंटिन्यू करते हैं और अपने जो आप कह सकते हैं गोल्स हैं उन्हें अचीव करने के लिए किस तरीके से वर्क कर सकते हैं. सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. थैंक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट टाइम अहेड. इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन क्वेरी, जस्ट गो थ्रू द कमेंट सेक्शन एंड राइट डाउन, आई विल डेफिनेटली आंसर यू. बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट टाइम.